Hi and welcome to Get Your Restaurant official YouTube channel or the Facebook group wherever you are watching this video. And welcome to my GYR planet. GYR stands for Get Your Restaurant. This is ये ऐसी जगह है जहाँ पे मैं आपको मेरे experiences share करता हूँ about building your own profitable restaurant, about building your own profitable food business. So it might be anything. It might be a takeaway counter, a QSR, a delivery kitchen, a ODP restaurant, a lounge bar, or any kind of restaurant business, any kind of food business. I give you a lot of information regarding the food business. Most of the information and most of the videos which you will be able to see are recorded for my students, are recorded for my coaching clients. I cut those, and those valuable videos are given to you bit by bit in bite size, so that you can consume it and you can learn from it. So ये video देखते रहिए, end तक ये video देखिए, end में आपके लिए एक surprise है, और enjoy कीजिए, इसमें learn कीजिए, and I hope to see your restaurant. I hope to see one day that you open your own restaurant and create a profitable, successful business. My mission is to create 10 lakh successful restaurant owners all over the world in coming 10 years. So please help me to reach my mission. Please help me to help you open your own restaurant and run it successfully and manage it successfully. Enjoy the video. Stay till the end because I have a surprise for you till the end. Bye-bye and enjoy the video. Bye. Okay, great. Let's start. So welcome everybody. Today we are here to discuss one of the most important concept as far as a food business is concerned, and that is the latest created model, maybe a couple of years old, 5 or 7 years old, which is called as the delivery kitchen. The model was already existing in the marketplace, like coming back to Hindi, जो बाकी के रेस्टोरेंट्स थे वो रेस्टोरेंट्स में से बहुत से रेस्टोरेंट्स ये मॉडल फॉलो कर रहे थे अनऑफिशियली. सो इट वाज नॉट कॉल्ड अ डिलीवरी किचन. देयर ओन रेस्टोरेंट वाज सप्लाइंग द फूड टू द पीपल, गिविंग देम होम डिलीवरीज, गिविंग द ऑफिस डिलीवरीज एंड ऑल दोज थिंग्स. बट नाउ दिस हैज बिकम अ वेरी वेरी बिग force of its own. Delivery kitchen has become a very very strong force. एक बहुत ही तगड़ा force हो गया है, और बहुत सारे, और ये model ऐसे बन गया है क्योंकि delivery के जब भी logistical platforms आए, जैसे कि Zomato है, Swiggy है, और उन्होंने scale करना चालू किया, उनके पास बहुत सारा funding आने लगा और उन्होंने scale करना चालू किया. So उसके बाद ये model अभी काफी easy गिर गया है. जैसे आपने ओला और उबर का टैक्सी बोला देखा था पिछले 5 या 8 साल में, स्लोली स्लोली बढ़ते गए, लेकिन वो एक बार जब भी पिकअप होने लगे तो अभी मेरे हिसाब से ओला उबर के 1 लाख 1.5 लाख से ज्यादा टैक्सीज है. मैं सिर्फ बॉम्बे की बात कर रहा हूँ. सो वैसा द सेम इज विद द डिलीवरी किचन्स. नाउ द डिलीवरी किचन्स हैव इंक्रीजिंग एंड द मॉडल इटसेल्फ हैज बिकम मोर ओमनी प्रेजेंट एंड इट हैज बिकम वेरी वेरी बिग. सो लेट्स सी व्हाट आई हैव इन स्टोर फॉर यू. So starting from the first topic, it is planning your delivery kitchen. So in first of all, you have to think about planning what should be your kitchen all about. Aapka kitchen kaise hona chahiye? How many brands will you start with? I would suggest you to at least start with 2 to 3 brands. Don't just start with one brand or one item. Jaise bahut sare baar log bol rahe the ki biryani chalu karenge ya fir South Indian chalu karenge, because there is a level of feasibility, or feasibility feasible hona bahut zaruri hai. So start with at least 2 or 3 most common brands which are working in a marketplace. If you ask me, I would go for Indian, I would go for Chinese, I would go for a little bit of Italian, or else I would go for little bit of chaat or something. I will cover what all you can think of while opening a restaurant. So how many brands you start with is the first question you should answer. The second is which type of food will be served. So I will give you a little bit of ideas to base your brands on. So
ये जो ब्रांड्स है, ये ब्रांड्स आपका कौन सा खाना आप दे रहे हो उसके ऊपर रेलेवेंसी होगा उसका. सो हियर आर अ लिस्ट ऑफ ऑल द थिंग्स विच यू कैन थिंक ऑफ वाइल नेमिंग योर ब्रांड. फर्स्ट इज द टाइमिंग्स. सो यू कैन नेम योर ब्रांड अकॉर्डिंग टू द टाइमिंग्स ऑल्सो. जैसे कि ब्रेकफास्ट दे रहे हो, या फिर लंच या डिनर दे रहे हो, या फिर इवनिंग स्नैक्स दे रहे हो, चाट दे रहे हो, शाम को रात मिडनाइट मील दे रहे हो. सो योर ब्रांड कैन बी रेलेवेंट टू द टाइप ऑफ टाइमिंग ऑफ द फूड सर्व. सो फॉर एग्जाम्पल, इफ इट इज यू आर ओनली सर्विंग ब्रेकफास्ट फॉर दैट एरिया, सो यू कैन नेम योर ब्रांड अकॉर्डिंग टू योर ब्रेकफास्ट. सो लेट्स से यू कैन से एज मॉर्निंग पावर और वट एवर. आई एम जस्ट गेटिंग समथिंग आउट ऑफ माई माइंड ओवर हियर. सो गॉन आर द डेज. अभी वो दिन चले गए जब भी रेस्टोरेंट्स के नाम होते थे, जैसे अभी मेरा गोविंद आश्रम नाम है. सो अभी जो ब्रांड्स है वो ब्रांड्स आर रिलेटेड टू द टाइप ऑफ फूड विच दे आर सर्विंग. सेकेंड इज यू कैन बेस इट ऑन द क्यूजीन्स, डिफरेंट क्यूजीन्स, इंडियन क्यूजीन, इटालियन क्यूजीन, मेक्सिकन क्यूजीन. लेट्स से फॉर एग्जाम्पल दैट चाइनीज ब्रांड विच फासूस रेबेल फूड्स हैज कम अप, इट इज कॉल्ड एज द मैंडरिंग ओक. सो यू कैन नेम समथिंग लाइक दैट. थर्ड इज द कोर्सेस, स्टार्टर्स है, मेन कोर्सेज है, डेजर्ट है, उस हिसाब से आप आपका ब्रांड ले सकते हो. फोर्थ इज रीजनल ऑथेंटिक क्यूजीन्स. सो रीजनल क्यूजीन्स है, मान लीजिए हार्डकोर साउथ इंडियन फूड है, तो साउथ इंडियन फूड के नाम से आप आपका ब्रांड बना सकते हो. फिर आप मील सब्सक्रिप्शन कर सकते हो. यू कैन गो फॉर इकोनॉमिकल थाली. सो थाली इज अ वेरी बिग सेगमेंट इन द ऑफिस एरियाज, बिकॉज लॉट ऑफ पीपल इन द आफ्टरनून दे हैव टू गो आउट. सो इफ यू गिव रीजनेबल थालीज, दैट कैन बी अ डिफरेंट सेक्टर ऑल टूगेदर. कॉर्पोरेट केटरिंग ब्रांड होना चाहिए. यू कैन कीप अ ब्रांड विच इज अंडर, विच इज ओनली डूइंग प्योर कॉर्पोरेट केटरिंग. सो यू आर यूजिंग योर किचन एज अ बेस एंड देन यू आर सप्लाइंग द फूड टू ऑल द कंपनीज. सो हेल्थ फूड, डाइट फूड, organic food, keto food, that there can, your brand can be according to that. Your brand can be according to smoothies, shakes. So this is a very, very fluid kind of a situation. Anything and everything can work as far as branding of naming your brand is concerned, and as far as what your brand and the relevant name should be. Third is which type of customers you will target. So which type of customers will you target? Are they residential customers? Are they commercial customers? Are they office people? Are they midnight IT people? Raat ko jo kha rahe hai. So there are a lot of things which you can think about. So this delivery kitchen is one of the, I believe, one of the best concepts available out there today, because you have a lot of flexibility and you can play around with a lot of things. So make sure you have that in mind. Let's move to the second. Let me fold this. Let's move to the second thing of the day. Is the location. So ideally the target customer should be in the range of 4 to 6 kilometers. So if you ask me, the Zomato Swiggy people generally deliver in the range of 4 to 6 kilometers. So your kitchen should be exactly in between, and the radius should be around 4 to 6 kilometers. 4 se 6 kilometer ke beech mein ird gird aapka pura market hona zaruri hai. Aapne waisa hi location choose karna chahiye. The delivery time should be ideally 20 to 30 minutes. तो ट्रैफिक में और एक 5-10 मिनट बढ़ जाएगा, बट एक घंटा, डेढ़ घंटा, जितना ज्यादा टाइम जाएगा उतना द फूड विच यू हैव गिवन, द पार्सल फूड, द पैक्ड फूड, टेक अवे फूड विच यू हैव गिवन, द क्वालिटी ऑफ इट विल स्टार्ट डिटेरियोरेटिंग. वो ठंडा होने को चलोगे, उसका टेक्सचर चेंज होगा. आपने पराठा दिया, मान लीजिए गरम गरम पराठा फॉइल में पैक किया, अगर वो 1.5 घंटे के बाद उसके पास पहुंचा तो वो पूरा रबर हो जाएगा, नान और रबर हो जाएगा. सो यू हैव टू थिंक फ्रॉम दैट एंगल, दैट वॉट माई, how my food will be presented, how my food will be accepted, what will be the experience of the end customer, not when it when it leaves your kitchen, when it reaches the customer's place. Are you getting my point? Is everybody following up till now? Give me a yes. Okay, great. So that is the second point. Third is the nearby customer should be a mix of residential and commercial. So it should not be pure commercial and it should not be pure residential. I'll tell you the reason. Monday to Friday in the morning time, generally the corporates order a lot, because a lot of corporates don't have a dabba wala service. They are not married. They have come from out and they are staying there. So they don't have, they have to go down and they have to have the food in the restaurant or anything like that. So they will be ordering your, so most of the time the schedule will be like that.
And in the evening time, all the residential people will order from your kitchen or from Zomato Swiggy. So there should be a mix of both so that you can get आप दोनों जगह से आपका कस्टमर खींच सको. आई होप यू गेट दैट इन योर माइंड एज फार एज द लोकेशन इज कंसर्न. लेट्स मूव टुवर्ड्स द टाइप ऑफ प्रॉपर्टी. सो अ गाला ऑफ समवेयर अराउंड 800 टू 1500 स्क्वायर फीट इन साइड अ इंडस्ट्रियल प्रीमाइसिस. सो यू डोंट दिस इज द बिगेस्ट बेनिफिट ऑफ हैविंग अ इंडस्ट्रियल किचन. Because industrial kitchen doesn't require exclusive, आपको मॉल में किचन नहीं लगता है या आपको कोई नुक्कड़ पे एकदम प्राइम लोकेशन में किचन नहीं लगता है. बिकॉज कस्टमर आपके पास खाना खाने को आने वाला ही नहीं है, आप सिर्फ खाना बनाने वाले हो और वो सर्विस पे जाने वाला है. सो आपका किचन किधर भी रहेगा तो उसका फर्क नहीं पड़ता है. सो मेक श्योर दैट यू हैव दैट इन माइंड. 800 से 1500 स्क्वायर फीट का रेक्टेंगल गाला रहता है, एक साइड से एंट्री और पीछे के साइड से एग्जिट, दो एंट्री और एग्जिट रहता है. एग्जिट इन द सेंस वहां से भी लोग एंट्री कर सकते हैं, यहां से भी एंट्री कर सकते हैं. वो जो गाले इंडस्ट्रियल गाले लग के रहते हैं वैसा एक गाला रहेगा. शुड आई ओपनिंग्स फ्रॉम बोथ द साइड्स, ट्राई टू गेट अ लीज ऑफ एटलीस्ट 5 years. 5 साल का लीज मिनिमम करो, 1 साल के लीज पे मत जाओ, क्योंकि फिर अगर आप एज यूजुअल जो अच्छा चलने लगा फिर वो ओनर का दिमाग खराब होता है. और लाइसेंसिंग के लिए यू कैन रिफर टू माई लाइसेंसिंग वीडियो विच इज देयर इन द मेन कोर्स. आई विल नॉट रिपीट इट अगेन बिकॉज आई हैव ऑलरेडी कवर्ड दैट. सो लेट्स मूव अहेड. डिजाइनिंग योर किचन, फर्स्ट इज फाइनलाइज द मेनू. आप पहले आपके ब्रांड के हिसाब से, जैसे मैंने आपको बताया है, पहले आपका पूरा मेनू फाइनलाइज कीजिए. उसके बाद एक अच्छा किचन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर लाइए. कहीं पे भी आप रहते हो वहां आपसे नजदीक के कोई भी सिटी में आपको एक अच्छा किचन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर मिल जाएगा. मुझे बहुत लोग बोलते हैं सर डिजाइनिंग का कैसे करें, डिजाइनिंग का कैसे करें. भैया डिजाइनिंग का अलग अलग गाला, आपका जैसा गाला है जैसा शेप है उस हिसाब से आपका डिजाइनिंग होगा. किचन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर विल गिव यू द डिजाइनिंग फॉर फ्री, एंड दैट डजंट मीन कि आपने सब उसके पास से ही मटेरियल लेना चाहिए. आप उससे डिजाइनिंग करके ले लो और हर एक मटेरियल का उससे अलग नेगोशिएट करो, डिजाइन आपको फ्री. इनफैक्ट आई वुड से दैट आप 5 किचन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर को लाओ और 5 अलग अलग डिजाइन करो, उससे हर एक का आपको एक्सपीरियंस का फायदा होगा. जैसे अभी मैं मेरा एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ उनका भी, बिकॉज दे आर वर्किंग विथ लॉट ऑफ किचन, डिफरेंट टाइप्स ऑफ किचन. They are working with industrial kitchens, restaurants, छोटा बड़ा सब. तो वो लोग आपको बहुत बोलते हैं ना अच्छा आइडिया देंगे कि यार ये ओवन ऊपर लगाओ, ये नीचे लगाओ, ये काउंटर इधर होना चाहिए, उधर होना चाहिए, गैस का शेगड़ी इधर होना चाहिए, उसका वेंट उधर होना चाहिए. सो गेट दिस डन फ्रॉम एज मेनी पीपल एज पॉसिबल एंड नेगोशिएट विथ ईच एंड एवरी पर्सन इफ यू आर बाइंग इट. एंड इवन इफ यू आर बाइंग सेकेंड हैंड मटेरियल यू हैव दैट प्लान सो यू कैन बाय एग्जैक्टली वॉट ही हैज सजेस्टेड यू. So the kitchen will be planned according to your menu. Got it? Let's move ahead. Now, active areas to be considered. So these are the areas which are active, which should be considered. First is the order receiving area or order communication area. Computer पे आपका ये जो Zomato Swiggy का order आएगा और आपका जो software है, फिर there are 2-3 mentions करके एक software मैंने आपको बुलाया है. दूसरा एक पेट पूजा करके सॉफ्टवेयर है, यू कैन गो ऑनलाइन एंड यू कैन चेक पेट पूजा. सो ऑल दिस दो सॉफ्टवेयर हैज अ इंटरफेस. कंप्यूटर पे आपका वो सॉफ्टवेयर आप खोलोगे, जोमैटो पे किसी ने ऑर्डर दिया तो वो ऑर्डर इसके अंदर इमीडिएटली सिंक हो जाएगा, वो ऑनलाइन आपको इमीडिएटली सिंक हो जाता है. सो वो ऑर्डर एरिया पे एक मैनेजर होना जरूरी है, क्योंकि टाइमिंग इज वन ऑफ द बिगेस्ट एसेंस. टाइम इज वन ऑफ द बिगेस्ट एसेंस इन फूड डिलीवरी. विद इन Because as soon as you get the order, within 5 or 10 minutes, the person will come to take the order. वो जो delivery boy है वो आएगा और वो फिर आपके इधर आके बोलेगा सर order दो, because he has a target. जितना जल्दी वो जाके पहुंचाएगा उसका उतना उसको incentive भी मिलेगा, and if he doesn't reach on time, he will उसको penalty भी पड़ता है. So you that person will take the order and he will bark the order. So बोलते हैं ना वो फ्रेंच में एक फ्रेंच, दिस इज अ फ्रेंच वर्ड कॉल्ड बार्कर. सो जनरली अ डॉग बार्क्स, बट अ पर्सन विल बार्क द ऑर्डर. दैट मींस ही विल शाउट द केओटी. एक पनीर टिक्का मसाला, एक दाल फ्राई, एक जीरा राइस, एक 3 बटर नान और 4 पापड़ और उसके साथ में रायता और डेजर्ट में 4 प्लेट गुलाब जामुन. ऑर्डर नंबर 117. ओके, सो देन द पीपल इन द किचन विल listen all the departments. So Punjabi will go for paneer tikka masala, the roti guy will go for 4 naan, the rice guy will go for rice. So all these things will be distributed accordingly, and then the food will be made. It will come
एंड इट विल कम, इट विल बी फिल्ड इन दी, वो खाना बना के वो काउंटर उसमें कंटेनर्स में डालेगा, वो कंटेनर्स वैसे के वैसे डिस्पैच एरिया में, पैकेजिंग एरिया में आएंगे, ये वाले पैकेजिंग एरिया से फिर वो डिस्पैच एरिया में, एक पैकेजिंग एरिया में ऑल दिस थिंग्स विल बी पैक्ड अंडर वन बैग, द बैग विल हैव अ लेबल ऑफ द ब्रांड ऑफ विच फूड यू हैव दे हैव ऑर्डर्ड, एंड देन डिस्पैच एरिया में दैट थिंग विल बी गिवन टू द डिलीवरी गाय, द डिलीवरी गाय विल एक्नोलेज इट, वो साइन करेगा वहां पे, बिकॉज बहुत बार क्या होता है कि अलग अलग डिलीवरी वाले खाना लेके जाते हैं और वो लोग कुछ भी करते, तो दे विल साइन, दे विल फर्स्ट चेक whether that person who has got the order, his mobile number will be the same, because he will show the pin. उसको एक individual pin मिलता है, वो pin आपको दिखाएगा और pin आप आपके computer पे clarify करोगे. Otherwise, दूसरा कोई भी आके आपका खाना लेके जाएगा, समझो 1000 रुपए का delivery है, तो आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा. So, I hope you get the essence of what is happening over here. So, after that, the packaging food will be packaging of the food will be done. After that, dispatch will be done. There will be a cooking area, there will be a pre-preparation area, and there will be a stocking of inventory. Ek stock ke liye area, dry stores and wet stores, vegetables, your refrigerators and all those things. So these are the active things which you have to consider while designing a kitchen. Most of this will be, as I have told you, most of these things will be done by the kitchen equipment manufacturer. So you don't have to worry. Passive areas to be considered. So these are the areas which also have to be considered when you are planning the delivery kitchen. First is the accounts, because there will be a lot of the turnover. As soon as the turnover increases, there will be a lot of things to be accounted for. You have to give check payments to the vendors. You have to take payments from the Zomato, Swiggy. So there will be an account person who will be sitting and he'll be checking all the things. Zomato ka paisa aaya ki nahi, Swiggy ka paisa aaya ki nahi, kitna cancellation ho gaya, ya kitna paisa aaya, kidhar se order aa raha hai, kidhar se nahi aa raha hai. Achha, second is the owners and the manager's office. So there will be an owner's cabin, there will be a manager's cabin. The manager who handles all the show, he also needs to do a lot of things with, he has to arrange for staff, he has to do check the day-to-day activities, he has to see whether the money has come or no, so he has to coordinate with the accounts guy. So he'll need a small cabin, owner will need a bigger cabin. Then third is the staff hangout zone or the smoking zone. So if you have somewhere around 25, 30, 40 people in your kitchen, they will need to take a break, because you cannot expect them. आप उनको 8 घंटा straight काम करने का expect नहीं कर सकते हो. तो जो kitchen रहता है उसके बाहर छोटा सा एक area बनाने का, उसमें एक 5-6 कुर्सी रखने का, वो लोग थोड़ा चाय break में चाय पियेंगे, सिगरेट फूकेंगे और chill करेंगे थोड़ा, you know, गप्पे मारेंगे, because एक एक घंटा, आधा घंटा, एक घंटा high stress काम करने के बाद में एक 10-15 मिनट थोड़ा सा break लेना पड़ता है. So staff hangout zone और smoking zone करना जरूरी है. And fourth is, in this office area, you can create a special department for marketing and promotion department. So let's say you have kept one person for your social media marketing, or you have kept one person who is doing marketing, so who is having all the public relation with the corporate HRs and all those things. So that person will be sitting there, because he will need to come, he will need to give you reporting, he will need to send all the proposals and all that for the bulk order. So I will tell you all the things I have covered earlier, I have covered later part. What all are the sales, what all are the things which will increase your sales. So this marketing department is also very important. This is the main department which gets you fresh business. So marketing department aapka oxygen ka zone hai, matlab saans lete hain aap, to saans fresh, saans kaise aata hai, waisa har ek business mein fresh business lane ke liye, har ek kitchen mein ya har ek restaurant mein नया नया धंधा लाना बहुत जरूरी है, और ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट वो काम करता है. सो लेट्स मूव अहेड. एवरीबडी लविंग इट अप टिल नाउ? एवरीबडी फॉलोइंग? ग्रेट. आई एम ऑडिबल, राइट? ग्रेट ग्रेट ग्रेट. सो लेट्स मूव अहेड. Okay, passive areas I have covered. Seventh is significant areas to be worked on. So, first is your brand. So, as I have told you earlier, all your delivery kitchen has is your brand.
इट डजेंट हैव अ फेस बिकॉज योर रेस्टोरेंट इज नॉट विजिबल. वो रेस्टोरेंट कहीं से दिखता नहीं है, वो मेन रोड पे नहीं है, ना ही वो नुक्कड़ नाके पे है, वो अंदर डिलीवरी वो अंदर है. सो उसका फील जो है वो कस्टमर को आपके नाम से और आपके लोगों से और आपके खाने के क्वालिटी से उनको आने वाला है. बट सबसे पहला वो आपके ब्रांड से आने वाला है. उसके बाद वो ब्रांड देखेगा, वो ब्रांड में थोड़ा सा उसको क्यूरियोसिटी आएगा, चल यार एक बार ट्राई करके देखते हैं. फॉर एग्जाम्पल अभी मैंने आपको भैरूस बिरयानी का बोला, भैरूस बिरयानी का जो स्टोरी है वो इतने साल पुराना रेसिपी है वगैरह, एक्चुअली वो सब इतना वो सच नहीं है, वो उन्होंने क्रिएट किया हुआ है. बट दे हैव क्रिएटेड अ स्टोरी, वो स्टोरी के हिसाब से फिर वो पूरा चल यार एक बार मंगा के देखते हैं क्या होता है एक बार. हालांकि वो मंगाने के बाद वो क्वालिटी आपको अच्छा लगेगा कि नहीं वो बात की बात है, लेकिन दिस ब्रांड एंड फील एंड अपील हेल्प्स यू टू क्रिएट अ ब्रिज बिटवीन योर कस्टमर, न्यू कस्टमर एंड योर प्रोडक्ट. सो ही कम्स अहेड एंड ही ऑर्डर्स दैट फूड. उसके बाद उसको खाना अच्छा लगने के बाद वो डिसाइड करेगा कि वापस मंगाना है कि नहीं मंगाना है. सो यू हैव टू बी योर कम्युनिकेशन, ब्रांड का जो कम्युनिकेशन है, मतलब आपका ब्रांड का फील, कलर का फील, आपका जो टैगलाइन है, आपका जो कॉपी है, एड का कॉपी वगैरह, वो इट हैज टू बी कंग्रुएंट अक्रॉस ऑल प्लेटफॉर्म्स. मतलब आपका कलर कॉम्बिनेशन आपका मेनू में झलकना चाहिए, आपका पैकेजिंग में झलकना चाहिए. सो ऑल दीज थिंग्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज दे are the only things which will make the person order again with you and which will make the person fully satisfied about your food. So you have to create a brand story. If possible, you have to create a brand story, relevant food offerings and flavor. So jis hisab se brand hai, us hisab se aapka food ka recipes authentic hona chahiye, taste hona chahiye and impressive packaging. Aapka packaging bhi kafi impressive hona chahiye. So these are the things which you need to work on. And after that, always remember these things. Authentic works best because how much ever you like a fusion food, you like new food, it is still into the experimental stage. The food which is already had by these people, jo khana ye log already kha rahe hai, wohi khane ko thoda sa reinvent karne ka try kijiye, usko standardize karne ka try kijiye. Ekdam hi naya, sell what's already sold. Ye mera golden rule hai aur ye rule abhi tak जितने लोगों ने फॉलो किया है वो लोग हमेशा सक्सेसफुल हुए हैं, और जितने लोगों ने नहीं फॉलो किया है वो लोगों ने उनके धंधे बंद कर दिए. सो ऑल्दो दिस डिलीवरी किचन इज अ न्यू कंसेप्ट, बट वॉट एवर दे आर गोइंग टू हैव एज फार एज द फूड इज कंसर्न्ड इज गोइंग टू बी द सेम. सो सेल वॉट एवर इज ऑलरेडी सोल्ड, कीप द न्यू स्टफ विद इन 25% ऑफ योर ऑफरिंग. आपका 100% में से 25% आपका नया खाना रखिए, 75% जो मार्केट में बिक रहा है वही बेचिए. Try and relaunch existing hot selling products in the marketplace. So, जैसे मैंने आपको वो जो चाय के बारे में बताया था, जो कौन सा है यार, येवले चाय है, या फिर अभी भैरूस बिरयानी के बारे में बताया था, जो नया मार्केट में चल रहा है. भैरूस बिरयानी has not done anything new. He has just picked up a product which is selling the most in the marketplace. He has repackaged it. He has created that story. फिर मोगल का ये वो 3000 साल से पुराना वो रेसिपी है, ब्ला ब्ला ब्ला, और फिर उसने उसका पैकेजिंग किया है और वो खाना किया है. हालांकि आप अगर नॉर्मल बिरयानी ले लो, वो नॉर्मल बिरयानी 200 में पड़ती है और भैरूस बिरयानी 550 में पड़ती है. सो द कॉस्ट डिफरेंस इज प्रीटी हाई एंड क्वालिटी वाइज आई हैव हैड इट 3-4 टाइम्स. देयर इज नथिंग एक्सेप्शनल अबाउट इट. मोर ऑर लेस अच्छी है, द टेस्ट इज स्टैंडर्डाइज एंड ऑल दोस थिंग्स, बट इट इज नॉट एक्सक्लूसिव और एकदम बोलते ना कुछ अलग ही है, ऐसा नहीं है. बट ही हैज गिवन अ ब्रांड फील. सो पीपल हु डोंट हैव, as I have told you, 100% में से 10% या 15-20% लोग टेस्ट के लिए जाते हैं, 80% एक्सपीरियंस के लिए जाते हैं. सो एक्सपीरियंस के हिसाब से वो अच्छा लगता है. तो नेवर फॉरगेट द गोल्डन रूल, ये मेरा दूसरा गोल्डन रूल है. राइट क्वालिटी, राइट क्वांटिटी एंड द राइट प्राइसिंग, ये तीन चीज अगर आप फॉलो करोगे तो कोई भी बोलते ना माइकल लाल आपको ये नहीं कर सकता, यू विल नॉट गो इन टू अ लॉस एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम. सो द नाइन्थ इज expanding and scaling. So how can you expand and you can scale? First is corporate catering. So if you have an industrial kitchen, आपको सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि आप ज्यादा क्वांटिटी में खाना निकाल सकते हो उसमें से. आपका रेस्टोरेंट के अंदर किचन मान लो 100-200 स्क्वायर फीट का है, 300 स्क्वायर फीट का है, सॉरी, तो आप ज्यादा किचन 500 स्क्वायर फीट का है तो आप ज्यादा खाना नहीं निकाल सकते, क्योंकि आपको रेस्टोरेंट से भी खाना निकालना है, उधर का जो टेकअवे लोग टेकअवे है वो भी देना है. सो ये जो ये है, मतलब दिस कॉर्पोरेट केटरिंग में अगर आपका 1500 स्क्वायर फीट का किचन है या 1000 स्क्वायर फीट का किचन है तो काफी बड़ा किचन होता है.
उस हिसाब से आप ज्यादा खाना निकाल सकते हो. तो आप कॉर्पोरेट केटरिंग ले सकते हो, बड़े बड़े ऑर्डर ले सकते हो, बल्क ऑर्डर ले सकते हो. यू कैन टेक बल्क ऑर्डर, यू कैन टेक इवेंट्स, आउटडोर केटरिंग का पार्टीज ले सकते हो, पार्टी ऑर्डर्स ले, आउटडोर केटरिंग, इसको ओडीसी बोलते हैं, आउटडोर केटरिंग ले सकते हो, पार्टी ऑर्डर्स ले सकते हो, एंड पार्टी ऑर्डर्स ले सकते हो. दीज ऑल थिंग्स कैन बी, सो यू कैन टेक बिगर ऑर्डर्स. आपका जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट है उसका यही काम है कि वो बड़ा बड़ा ऑर्डर लेके आए, 15,000, 20,000, 50,000, 1,00,000 ऐसा ऑर्डर्स लेके आए, ताकि वो जो बोलते हैं ना इनिशियल जो पर्क्स मिलते हैं ना, जो मान लीजिए आपने महीने में 10 या 15 ऑर्डर्स किए बड़े वाले, तो आपका फिक्स कॉस्ट है वो बड़े ऑर्डर से ही निकल जाता है. सो यू हैव टू, बड़े ऑर्डर्स में दूसरा एडवांटेज क्या होता है, रेट्स थोड़ा सा रिजनेबल देना पड़ता है, बट उसमें पैकेजिंग कॉस्ट नहीं होता है, बिकॉज यू डोंट हैव टू पैकेज इट इंडिविजुअली, आपको वहां पे जाके भी सर्विस कर सकते हैं. सो यू हैव टू थिंक फ्रॉम दैट एंगल एंड स्टार्ट टेकिंग ऑर्डर्स. एंड द लास्ट इज माई फाइनल ऑब्जर्वेशंस, डिलीवरी किचन मॉडल डज नॉट हैव अ फेस, हेंस यू विल नीड टू वर्क मोर ऑन द प्रमोशन पार्ट. आपको मार्केटिंग फ्रीक्वेंटली करते रहना पड़ेगा. द रनिंग कॉस्ट आर वेरी लो कंपेयर टू अ रेस्टोरेंट. इसका रनिंग कॉस्ट काफी लो रहता है, इसका रेंट लो रहता है, और इसमें अलग अलग ब्रांड्स रहने की वजह से आपको वो एडवांटेज आता है. थर्ड इज यू कैन हैव मल्टीपल ब्रांड्स अंडर वन रूफ, विच इज अ वेरी वेरी बिग एडवांटेज. फोर्थ इज यू कैन स्केल एज मच एज पॉसिबल, आप स्काई इज द लिमिट. आप 100 कंपनीज का केटरिंग का ऑर्डर ले सकते हो, 1,000 केटरिंग का कंपनीज का ऑर्डर ले सकते हो. सो स्केलिंग के लिए ना स्काई इज द लिमिट. सो रेस्टोरेंट में आप वो नहीं कर सकते हो क्योंकि आपके हाथ बंधे हुए होते हैं, बिकॉज आपका किचन का जो साइज उतना है आप उतना मैक्सिमम नहीं कर सकते हो. यहाँ पे आपने एक किचन बांधा, एक किचन बनाया और आपने खाना अच्छा हो गया और कंपनी से आपको बहुत ऑर्डर्स है, तो आप कंपनीज को साथ में लेके उनके साथ एमओयू साइन करके और एक बड़ा किचन डाल सकते हो. ये वाला किचन बंद कर सकते हो, दूसरा बड़ा किचन डाल सकते हो और सब चीज उसमें ला सकते हो. स्काई इज द लिमिट. एंड इंक्रीज इन सेल्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू हाउ फ्रीक्वेंटली यू प्रमोट योर ब्रांड्स. सो जितना आप प्रमोट ज्यादा करोगे आपके ब्रांड्स को, उतना आप ज्यादा सेल कर पाओगे. सो दीज आर दी थिंग्स विच विल हेल्प यू टू क्रिएट एंड फ्लरिश अ डिलीवरी किचन. आई होप यू लव द वीडियो एंड द इंफॉर्मेशन विच आई गेव यू. नाउ फॉर यू पीपल हु आर सीरियस अबाउट लर्निंग मोर अबाउट द रेस्टोरेंट बिजनेस, I want you to do 3 things. First is, once you have watched this video, share it with your friends, share it with all your social media, on your social media network. Second is, comment in the link section about what all you have learned. One thing which I have learned is, once you understand a message or a video and you immediately go down and you type what all things you have learned, you immediately memorize it and seal that information in your mind. So, अगर आपने कुछ सीखा है तो 3 चीजें जो आपने सीखी है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके टाइप कीजिए. एंड द थर्ड थिंग विच यू आई वॉन्ट यू टू डू इज टू गो एंड क्लिक द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन सेक्शन. आई एम डूइंग अ व्हाट्सएप क्लास ऑलवेज, एंड आई दोज ऑफ यू आर सीरियस अबाउट टेकिंग दिस टू द नेक्स्ट लेवल एंड दोज वॉन्ट टू लर्न मोर अबाउट द व्हाट्सएप बिजनेस, आई टॉक एट लेंथ अबाउट हाउ टू हैव अ रेस्टोरेंटर्स माइंडसेट, how to select your location, how to choose the concept, and how to find the target clientele. So this is a special WhatsApp class for people who are serious about opening a restaurant. Go to the link and sign up immediately. There is a small fee of 99 rupees. This is not free because it is a very, very in-depth knowledge, and I have kept it reasonably so that as many people as much can have advantage of this WhatsApp class. So join the WhatsApp class, share this video and comment in the comment section about the 3 or 4 things which you have learned from this video. This is Gopal Kamath signing off. See you in the WhatsApp class and see you in the next video. Bye-bye.